आपने अभी जो आवाजें सुनी, क्या आप ये आवाजें निकाल सकते हैं? लेकिन इस पक्षी के पास ऐसी खासियत है कि ये तरह तरह की आवाजें निकाल सकता है, फिर चाहे वो मोटरसाइकिल की आवाज हो या कैमरे के फोटो की क्लिक करने की। शायद ही आपने इस अनोखे पक्षी के बारे में पहले कभी सुना होगा, जो दुनिया भर के लगभग हर पक्षी और जीव की नकल करके उसकी आवाज निकाल सकता है। तो आइए जानते हैं कौन है यह पक्षी और कैसे करता है दूसरे पक्षियों की नकल। लायर बर्ड एक सुरीला पक्षी। हम जिस अद्भुत पक्षी की बात कर रहे हैं उसे लायर बर्ड के नाम से जाना जाता है। हिंदी में इसे वीणा पक्षी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस प्रजाति के नर की पूंछ का आकार और बनावट वीणा की तरह होती है। लायर बर्ड की गिनती दुनिया के सबसे खूबसूरत और होशियार पक्षियों में की जाती है, जो अपनी बुद्धिमानी और चतुराई से किसी भी हालात में जिंदा रह सकता है। लायर बर्ड सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, जिसकी मुख्य रूप से 2 प्रजातियां पाई जाती हैं। पहली प्रजाति को सुपर्ब लायर बर्ड के नाम से जाना जाता है, जो दुनिया के सबसे लंबा गाने वाला पक्षी है, और इस प्रजाति के नर की पूंछ वीणा की तरह होती है। वहीं लायर बर्ड की दूसरी प्रजाति को अल्बर्ट्स लायर बर्ड के नाम से जाना जाता है। इस प्रजाति की लायर बर्ड सामान्य होती है और उसकी पूंछ भी दूसरे पक्षियों से मेल खाती है। हालांकि इस प्रजाति का नाम महारानी विक्टोरिया के पति प्रिंस अल्बर्ट के सम्मान में रखा गया है। लायर बर्ड की दोनों ही प्रजातियां नकल करने में माहिर होती हैं। हालांकि सुपर्ब लायर बर्ड बड़ी ही कुशलता से पक्षियों समेत विभिन्न जीवों और कीटों की आवाज भी निकाल सकती है। लायर बर्ड एक बार जिस जीव की आवाज सुन लेती है, उसकी नकल करने का काम शुरू कर देती है। यह पक्षी दूसरे पक्षियों और चिड़िया के गाने की नकल करता है, तो कभी कुत्तों के भौंकने की आवाज भी निकालता है। इतना ही नहीं, लायर बर्ड कार समेत दूसरी गाड़ियों और हॉर्न की आवाज भी कॉपी कर सकता है। यह दूसरे पक्षियों के साथ छेड़छाड़ करने के लिए इंसानी सीटी की नकल करता है और उन्हें परेशान करने की कोशिश करता है। आसान शब्दों में कहा जाए तो लायर बर्ड बहुत ही बुद्धिमान होती है, जो किसी भी आवाज को सुनकर उसे तुरंत कॉपी करने की कोशिश करती है। लायर बर्ड की शारीरिक बनावट और प्रजनन क्रिया। लायर बर्ड की शारीरिक बनावट बहुत ही विचित्र लगती है, जिसकी वजह से यह दूसरे पक्षियों के मुकाबले काफी अलग और आकर्षक नजर आती है। लायर बर्ड की दोनों प्रजातियों में नर मादा के मुकाबले ज्यादा बड़े होते हैं। हालांकि दूसरे पक्षियों और जीवों की नकल करने के मामले में मादा लायर बर्ड ज्यादा कुशल होती है। इस प्रजाति के पक्षी के पैर और पंजे बहुत ही मजबूत होते हैं, जो बहुत अच्छी तरह हवा में नहीं उड़ पाते। लायर बर्ड आमतौर पर जमीन पर ही चलती है और जरूरत पड़ने पर डाउनहिल उड़ान भरती है। मादा लायर बर्ड की शारीरिक लंबाई 74 से 84 सेंटीमीटर तक होती है, जबकि नर 80 से 98 सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। इस प्रजाति के नर की पूंछ बहुत ही आकर्षक और वीणा के आकार की होती है, जिसमें भूरे और काले रंग की आकृति बनी होती है। जब नर अपनी पूंछ को फैलाता है तो उसकी शारीरिक खूबसूरती देखते ही बनती है। मादा लायर बर्ड की एक दिलचस्प बात यह है कि इस प्रजाति की मादा नर की तुलना में काफी कम बोलती है और ज्यादातर समय चुप रहती है, जबकि दूसरे जीवों में मादा नर से ज्यादा तेज और बोलने वाले स्वभाव की होती है। लायर बर्ड भले ही सभी तरह के जीवों और पक्षियों की आवाज निकालने में माहिर होता है, लेकिन इस पक्षी का स्वभाव बहुत ही शर्मीला होता है। यही वजह है कि जंगल में लायर बर्ड को आसानी से देख पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। वहीं लायर बर्ड का रंग भी भूरा और काला होने की वजह से यह पेड़ों की टहनी में छिप सा जाता है। हालांकि इसे आवाज के जरिए आप इसकी उपस्थिति का पता आसानी से लगा सकते हैं, लेकिन लायर बर्ड की असल आवाज कैसी होती है और यह कब अपनी असल आवाज निकालता है, इस बात का अंदाजा लगा पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि आमतौर पर लायर बर्ड दूसरों की नकल करने में ही पूरा दिन गुजार देता है। लायर बर्ड स्वभाव से शर्मीले होते हैं, लेकिन यह गाना गाने में बहुत ही कुशल होते हैं। सर्दी के मौसम में जब इस पक्षी के प्रजनन करने का समय नजदीक आता है, तो नर पक्षी गीत गाकर मादा को अपनी तरफ आकर्षित करने की कोशिश करता है। मादा को आकर्षित करने के दौरान नर लंबे लंबे सुर लगाता है और अपने पंख खोलकर अपनी शारीरिक खूबसूरती का प्रदर्शन करता है। ऐसे में मादा अपनी पसंद से किसी भी नर लायर बर्ड के साथ संबंध बनाने के लिए आजाद होती है और उसके साथ प्रजनन करके गर्भवती हो जाती है।
मादा लायर बर्ड अपने गर्भ धारण के बाद से अंडे देने तक आराम करती है और 50 दिनों तक अंडों को लगातार सेकती है, जिसके बाद अंडों से बच्चे बाहर निकलते हैं। हालांकि अंडों से बच्चे बाहर निकलने के बावजूद भी मादा अपने बच्चों की देखभाल में लगी रहती है और नर अपने परिवार के लिए भोजन इकट्ठा करने का काम करता है। लायर बर्ड आमतौर पर अपने भोजन में कीट, पतंगे, कछुए, मकड़ी, लार्वा और दीमक आदि खाता है। जब इस पक्षी को खतरे का आभास होता है तो यह अलार्म की ध्वनि निकालकर अपने साथी और परिवार को सतर्क होने का संकेत देता है। इस पक्षी के गीत और आवाज बहुत ही मधुर होती है। हालांकि कई बार इसके द्वारा नकल की गई सीटी और हॉर्न की आवाज कानों को तकलीफ पहुंचाने का काम करती है। क्या खतरे में है लायर बर्ड की जनसंख्या? यूं तो ऑस्ट्रेलिया के गीले जंगलों में लायर बर्ड की बड़ी आबादी निवास करती है और इसकी जनसंख्या को किसी तरह का खतरा नहीं था। लेकिन साल 2018 में ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में लगी आग ने लायर बर्ड समेत कंगारू की सबसे बड़ी संख्या को चुनौती देने का काम किया है। यही दोनों जीव सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में निवास करते हैं। ऐसे में उनकी जनसंख्या पर सिर्फ यही देश निर्भर करता है। हालांकि जंगलों में आग कहीं न कहीं लायर बर्ड की जनसंख्या को कम करने के लिए जिम्मेदार है, क्योंकि यह पक्षी हवा में ज्यादा देर तक उड़ान नहीं भर पाता। ऐसे में आग की लपटों से खुद को बचा पाना लायर बर्ड के लिए काफी मुश्किल है। वहीं इस प्रजाति के पक्षी झाड़ियों में घोंसले बनाकर रहना पसंद करते हैं। इसी वजह से साल 2018 की आग में लायर बर्ड की बड़ी जनसंख्या खत्म हो गई। हालांकि अब भी इस पक्षी की आबादी खत्म होने की कगार पर नहीं है और सैकड़ों लायर बर्ड ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में अब भी आवाज निकालते हुए सुने और देखे जा सकते हैं। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि लायर बर्ड को दुनिया का सबसे बुद्धिमान और नकल करने वाला पक्षी क्यों माना जाता है। इस पक्षी के बारे में जानने के बाद हम यह जरूर कह सकते हैं कि धरती पर सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि लायर बर्ड भी सबसे कुशल नकलची प्राणी है। क्या आप इस तरह के किसी नकलची जीव के बारे में जानते हैं? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।